जायफल सिरप बनाने के लिए हम लेंगे एक जायफल, थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और उसको फिर पत्थर पे या आपके पास अगर सिलबट्टा है तो उस पर घिस लेंगे। धीरे धीरे घिसते रहेंगे। जायफल सर्दियों में बहुत ही अच्छा है, ये इम्यूनिटी बूस्ट करने में भी हेल्प करता है और बच्चों को कोल्ड से बचाएगा। धीरे धीरे उसे घिसिए और अब ये से थोड़ा सा 2 to 5 ml तैयार हो गया और ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है गाइस।